अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। अल्लाह आपको दुनिया आखिरत की कामयाबियाँ खैर आफ़ियत अता फ़रमाए, आमीन। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बड़ा ही मज़े का दुनिया की मशहूर तरीन रेसिपी चिकन शवारमा की रेसिपी। तो ये चिकन टिक्का शवारमा बड़े ही मज़े का और ज़बरदस्त बना था। इतना इतना लाजवाब किस्म का बना था, इतना अच्छा और मज़े का इसका टेस्ट आया था। और चिकन टिक्का की इतनी अच्छी और मज़े की खुशबू इसके अंदर से आ रही थी, बड़ा ही लाजवाब और मज़े का बना था। तो स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। इसके लिए हमने तकरीबन 1 पाव के करीब हमने चिकन लिया बोनलेस और इसके छोटे-छोटे पीसेस कर लिए। पीसेस करने के बाद अब हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। 1 टीस्पून हमने इसके अंदर नमक, 1 टीस्पून ही हमने क्रश चिली, 1 एंड हाफ टीस्पून हमने इसके अंदर धनिया पाउडर और 2 टेबलस्पून हमने इसके अंदर दही ऐड कर दिया। फिर हमने ना हाफ टीस्पून ही इसके अंदर चिकन टिक्का ऐड कर दिया, चिकन टिक्का मसाला। तो 1 लेमन हमने इसके अंदर लेमन का रस निकाल के इसके अंदर ऐड कर दिया। फिर हमने अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टेबलस्पून इसके अंदर ऐड कर दिया। 1 टेबलस्पून हरी मिर्ची कुटी हुई हमने इसके अंदर ऐड कर दी। फिर जी 2 टेबलस्पून हमने इसके अंदर ऑयल ऐड कर दिया। तो ये ऑयल ना चिकन फ्राई का ऑयल है, तो ये हमने इसके अंदर ऐड किया। तो ये फिर हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद बहुत ही अच्छे से ये ज़बरदस्त सी इसकी मैरिनेशन हो चुकी है और अब हम इसको कवर करके आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। लास्ट में हमने इसके अंदर ऐड कर दिए जी हाफ़ टी स्पून से भी थोड़ी सी कम हमने कश्मीरी लाल मिर्च। तो फिर एक दफ़ा मिक्स करके तो इसको कवर करके हमने छोड़ देना आधे घंटे के लिए। अच्छे से इसकी मैरिनेशन हो जाएगी, इतना अच्छा और मज़े का इसके अंदर से टेस्ट भी आ जाएगा। तो फिर आधे घंटे के बाद दोबारा से हमने इसको चेक किया। ये देखिए माशाल्लाह से बहुत ही अच्छे और ज़बरदस्त से ये सेट हो चुका है चिकन हमारा और बहुत ही ज़बरदस्त इसकी मैरिनेशन हो चुकी है। और अब हम इसको पकने के लिए रख देंगे। तो हमने पैन रख लिया चूल्हे पे और लो फ्लेम पे रखा हुआ है। तो चिकन था जो हमारा जो हमने मैरिनेट करके रखा था वो हमने पैन के अंदर ऐड कर दिया। फिर थोड़ा सा पानी इसके अंदर खंगाल के तो वो ऐड कर दिया। फिर हम इसको इस तरह से फैला के इसको कवर करके छोड़ देंगे। ये बहुत सारा पानी भी छोड़ेगा और इसी पानी में ये पक के तैयार हो जाएगा। तो तकरीबन हमने लो फ्लेम पे इसको 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दिया था। ये देखिए पानी भी इसका बिल्कुल खुश्क हो चुका है। दोबारा से हमने इसका ढक्कन उठाया और पानी बिल्कुल खुश्क हो चुका है और ये अच्छे से पक भी चुका है और बड़ी ही मज़े की ज़बरदस्त सी इसके अंदर से खुशबू आ रही है। तो अब हम इसको चिकन टिक्का का फ्लेवर देने के लिए हम इसको स्मोक लगाएंगे। तो हमने चिकन को साइडों पे करके बीच में इसकी जगह बना के तो हमने रख दी कटोरी। इसके अंदर एक कोयला रख दिया जलता हुआ और फिर हमने ना 2 से 3 ड्रॉप जो है ना हमने ऑयल के इसके अंदर ऐड कर दिया। इसको ढक्कन लगा के छोड़ दिया तकरीबन 5 मिनट के लिए। तो ये देखें माशाल्लाह बहुत ही अच्छी और मज़े की खुशबू आ रही है इसके अंदर से, बड़ा ही ज़बरदस्त और मज़े का इसके अंदर जो फ्लेवर टेस्ट जो है ना इसका इन्हेंस हो गया। तो फिर जी हमने इसको एक दफ़ा मिक्स किया और अब हम इसकी फिलिंग करेंगे। तो ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त हमारे ये चिकन के पीसेस माशाल्लाह से बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुके हैं। तो हमारे पास है शवारमा ब्रेड। तो ये देखें इसकी हमने करनी है फिलिंग। तो इस तरह से हमने रख के इसको हाथ के से ना थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे। इसमें जितनी एयर वगैरह होगी निकल जाएगी, थोड़ा सा फूला फूला थोड़ा सा सेट हो जाएगा। तो फिर हमने ना इसके ऊपर मेयोनीज़ लगा दी इस तरह से। फिर हम इसको चम्मच की मदद से अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे ब्रेड के ऊपर। और फिर हमने तकरीबन हाफ़ टेबल स्पून ही हमने इसके अंदर केचप लगाया, इससे ज़्यादा नहीं हमने लगाया। तो आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा लगा लें, लेकिन मैंने हाफ़ टेबल स्पून ही इसके अंदर केचप लगाया। फिर जी हम इसके ऊपर रखेंगे लंबा स्लाइस किया हुआ खीरा और वेजिटेबल रखेंगे इसके साथ। इसका टेस्ट इतना ज़बरदस्त और मज़े का आएगा, बड़ा ही ज़बरदस्त ये हमारा शवारमा बन के तैयार हो गया। तो ऊपर मैंने बारीक कटी हुई बंद गोभी रखी, फिर टमाटर रखे इस तरह से। तो फिर बाकी जो हमने चिकन तैयार करके रखा था ना वो हम इस तरह से इसके अंदर रखेंगे। तो ये बड़ा ही ज़बरदस्त और मज़े का और फुल फिलिंग वाला हमारा ये चिकन शवारमा बन के तैयार हो जाएगा। तो ये माशाल्लाह बड़ा ही ज़बरदस्त और मज़े की रेसिपी और बड़ी इजी और सिंपल सी रेसिपी और बहुत ही फेमस रेसिपी है, बहुत ही खाए जाने वाला और बड़ा ही पसंद किए जाने वाली रेसिपी है, बड़ी मज़े की बनती है।
तो आप घर में बनाए इस तरह से, बड़े ही मज़े की लगती है। तो इस तरह से हमने ना इसको रोल कर दिया बटर पेपर नीचे रख के, तो अच्छे से हमने इसको रोल कर दिया। देखिए कितनी ज़्यादा इसके अंदर फिलिंग है, फुल मतलब लोडेड है, फुल भरा भरा हुआ है ये। तो इसी तरह से हमने दूसरा भी शवारमा हमने इसी तरह से तैयार करना है। तो ये देखें, इसको भी अच्छे से मैंने प्रेस कर लिया हाथ की मदद से, फिर ऊपर से मैंने लगाई इसको मायोनीज़ और फिर चम्मच की मदद से अच्छे से इसको स्प्रेड कर लूँगी। हाफ़ टेबल स्पून ही मैंने इसके ऊपर केचप लगाना, तो आप ज़्यादा भी लगा सकते हैं जैसे आपकी मर्ज़ी। तो फिर हमने ना इसके ऊपर थोड़ा सा केचप लगाया, हाफ़ टेबल स्पून, फिर अच्छे से इसको भी स्प्रेड कर दिया। स्प्रेड करने के बाद फिर वही वेजिस जो हमने कट करके रखी हुई थी, जैसे खीरा और टमाटर और बंद गोभी, ये सारी हम इसके ऊपर लगाएंगे। इसके साथ ना इसका टेस्ट बड़ा अच्छा और बड़ा ही यूनिक सा आता है, बड़ा मज़े का लगता है और बड़ा हेल्दी हो जाता है, मतलब बड़ा ही टेस्टफुल हो जाता है और फुल फिलिंग हो जाती है। और आपको ये चीज़ खा लेना, आप इतना हैवी हो जाते हैं ना कि इसके बाद कुछ भी खाने का दिल नहीं करता, इतना ज़बरदस्त और मज़े का बनता है। तो फिर ऊपर से हमने इस तरह से चिकन रख दिया, तो फुल लोडेड हमने इसके अंदर चिकन भी डाला है। तो फिर इस तरह से हम इसको रोल कर लेंगे अच्छे से। ये देखें, बटर पेपर से इस तरह से हमने इसको रोल करते जाना है। तो फुल टाइटली हमने इसको रोल करना है। ये देखें माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त और मज़े के हमारे ये शवारमे बन के तैयार हुए हैं। ये देखें माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त और फुल लोडेड और मज़ेदार और इतनी अच्छी और मज़े की इसके अंदर से खुशबू आ रही है चिकन टिक्के का, बहुत ही अच्छा और मज़े का इसके अंदर फ्लेवर आ रहा है। तो उम्मीद है आज की मेरी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आने पर मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। आपकी जो सब्सक्रिप्शन होती है वो मेरे लिए हौसला अफजाई होती है। इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आज की मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। तो बड़ी ही इजी और मज़ेदार रेसिपी है, बड़ी ही आसान और जल्दी बन के तैयार हो जाने वाली है। बड़ा ही ज़बरदस्त और मज़ेदार टेस्ट आंदा है और बिल्कुल हेल्दी और मज़े दी साड़ी रेसिपी है। तो हूँ असी इनू करांगे टेस्ट, ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟੇਸਟ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ शेयर करांगे। देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, माशाल्लाह बड़े ही ज़बरदस्त और इतना अच्छा और मज़े का इसका टेस्ट है। इतने ज़बरदस्त चिकन टिक्का की खुशबू आ रही है माशाल्लाह, बहुत ही आला और ज़बरदस्त बनी है। आप भी बनाए और दुआ में मुझे याद रखें।